अगर आपका भी बलगम पिछले 5-6 दिन से नहीं निकला तो इस वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक जरूर देखें। जिनका बलगम पिछले एक हफ्ते से चेस्ट में जमा हुआ था, सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, सही से सो नहीं पा रहे थे और चेस्ट टाइटनेस की प्रॉब्लम आ रही थी, मेडिसिन तो चल रही थी पर रिलीफ नहीं मिल रहा था, तब उनके फादर ने हमारी टीम यानी रेस्पी कार्ड से कॉन्टेक्ट किया और उन्हें सजेस्ट किया गया फिलिप्स रेस्पिरोनिक कफ असिस्ट मशीन। जैसे इस मशीन को यूज किया, सिर्फ 5 मिनट में जमा हुआ बलगम बाहर निकल आया, इंस्टेंट रिलीफ एंड ब्रीदिंग नॉर्मल। आज हजारों लोग रेस्पी कार्ड की रेंटल सर्विस पर ट्रस्ट कर रहे हैं और घर बैठे एडवांस मशीन का बेनिफिट ले रहे हैं। अगर आपको या आपके फैमिली मेंबर को भी ऐसी प्रॉब्लम है तो अभी रेस्पी कार्ड को कांटेक्ट करो, मशीन रेंट आउट करो और इंस्टेंट रिलीफ पाओ। फॉर मोर डिटेल्स एंड अपडेट्स फॉलो आवर चैनल रेस्पी कार्ड।